देखो, यही वो छेद है। ये दिखने में तो बहुत ही छोटा है, लेकिन एक बच्चे की जान बचाने के लिए मुझे ये रिस्क लेना ही पड़ेगा। ये कहकर मिनकी चिड़िया तेजी से बिना ज्यादा सोचे उस छेद के अंदर चली गई। अंदर जाने के बाद सभी पक्षी उसके बाहर आने का इंतजार करने लगे। मिंकू चिड़िया, तुम ठीक तो हो? तुमको चिंकू मिला कि नहीं?